पहले आप ये वीडियो देखो जो 2012 की है, जिसमें रिसर्चर्स ने पूरी की पूरी बोइंग एयरक्राफ्ट को जानबूझकर क्रैश करवा दिया, सिर्फ ये देखने के लिए कि जब एक प्लेन क्रैश होता है तो कौन सीट में लोगों के बचने की संभावना है। जो रिजल्ट मिला जानकर शॉक हो जाओगे। जो लोग फ्रंट सेक्शन फर्स्ट क्लास में बैठे थे उनके लिए रिस्क सबसे ज्यादा निकला और बचने का चांस लगभग 0 था। लेकिन मिडिल सेक्शन यानी विंग्स के पास बैठने वालों को टूटे फूटे और उनके बचने का चांस 50% के आसपास तक होता है। सबसे ज्यादा सोचने वाला बात यह है कि टेल सेक्शन यानी प्लेन के पिछले हिस्सों में बैठे थे वो पूरी तरह से सेफ रहे, बस हल्का फुल्का चोट आया।